दिल्लीतील सेंट कोलंबस शाळेच्या प्राचार्य आणि शिक्षकांच्या जाचाला कंटाळून दहावीत शिकत असलेल्या मराठी विद्यार्थ्याने मंगळवारी मेट्रो स्टेशनच्या प्लॅटफॉर्मवरून खाली रस्त्यावर उडी मारून आपली जीवनयात्रा संपवली शौर्य प्रदीप पाटील असं पीडित विद्यार्थ्याचं नाव असून तो नवी दिल्लीतील राजीव नगर भागात राहत होता शौर्य प्रदीप पाटील हा मूळचा सांगली जिल्ह्यातील खानापूर तालुक्यातील ढवळेश्वरचा रहिवासी होता त्याचे वडील प्रदीप पाटील हे सोने चांदी गलाई व्यवसाय निमित्त गेल्या काही वर्षांपासून इथं स्थायिक होते त्यामुळे शौर्य हा त्यांच्या कुटुंबियासह दिल्लीतील राजीव नगर भागात राहत होता शौर्य हा दिल्लीतील सेंट कोलंबस विद्यालयात इयत्ता दहावीमध्ये शिकत होता ते मूळचे सांगली जिल्ह्यातील खानापूर तालुक्यातील होते मंगळवारी अठरा नोव्हेंबर रोजी शौर्यने राजेंद्रनगर मेट्रो स्टेशनच्या प्लॅटफॉर्म क्रमांक दोन वरून खाली रस्त्यावर उडी मारून आपलं जीवन संपवलं या घटनेनंतर दिल्लीतील राजा गार्डन मेट्रो पोलिसांनी तत्काळ घटनास्थळी धाव घेतली त्याला जखमी अवस्थेत उपचारासाठी रुग्णालयात दाखल करण्यात आलं पण त्यापूर्वी डॉक्टरांनी त्याला मृत घोषित केलं शौर्या मित्री आत्महत्या च कारण संगने ही एक सुसाइड नोट लिख लिया है इसको टीचर इसको बुली कर, रहे, बुली कर रहे थे इसको और मेरे बच्चे के साथ भी ऐसा ही होता है वो सेवंथ में पढ़ता है कि जैसे बच्चा म्यूजिक का वो है पीरियड तो म्यूजिक पीरियड में बच्चा गाएगा नहीं तो क्या करेगा वो शोर करेगा तो उसके नोट्स लिख देते हैं किसी भी बात में नोट लिख देते हैं और उसको फिर क्या नाम है वो रेस्टिगेट कर देते हैं पंद्रह दिन के लिए बहुत ज्यादा परेशान कर रखा है यहाँ के टीचरों ने तो इसके में ले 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 नहीं किया बोलते हैं वो सुनते ही नहीं है नहीं, नहीं। कोई सुनवाई नहीं होती यहाँ पर कोई सुनवाई नहीं एक बच्चा था पहले सिक्स क्लास के अंदर था उसको भी इतना परेशान करा उनके माँ बापों ने यहाँ से निकाल के आय जैन जे में पढ़ा रहे उस बच्चे को हाँ आप शिकायत करो टीचरों की हेड मिनिस्ट्रेट से वो सुनते नहीं है अब इस बच्चे को हेड मिनिस्ट्रेट के सामने बच्चे को बिठा के टीचर भी डांट रहे हो बच्चा डांट रहे हो वहां रो रहा है क्या मैम मैंने ये नहीं करा नहीं करा नहीं करा वो बच्चा बहुत पड़ताड़ित हो के, इसको ये सुसाइड नहीं है ये मर्डर है टीचरों ने ये मर्डर करा है ये सुसाइड नहीं है कि उसको इतना परेशान कर दिया उसको मेंटली इतना टॉर्चर कर दिया कि उसने अपना जीवन खत्म करना ही चाहा उसके माँ बाप ने भी आके बोला टीचरों को लेकिन टीचर सुने नहीं पोलिसांना शौर्य पाटीलच्या स्कूल बॅगमध्ये एक दीड पानाची सुसाइड नोट सापडली आहे या नोटमध्ये त्यांनी शिक्षकांचा मानसिक छळाला कंटाळून हे कृत्य करत असल्याचं स्पष्टपणे नमूद केलं आहे मेरा नाम शौर्य पाटील है आई एम वेरी सॉरी आई एम वेरी सॉरी आई डिड धिस पर स्कूल वालों ने इतना बोला कि मुझे यह करना पड़ा यदि किसी को जरूरत हो तो मेरे अंग दान कर देना मेरे पेरेंट्स ने बहुत कुछ किया

बट वेन शौरा शॉर वॉज ही वॉन्टेड टू बी अ डांसर एंड इसलिए वो ड्रामा क्लब से बहुत अटैच था ताकि उसे आगे जाके उसके पोर्टफोलियो के लिए अच्छा हो तो लेकिन ये ड्रामा क्लब की जो इनकी टीचर थी शी टू पुश उम इंसल्ट हैम सेम थिंग्स लाइक कि तुम ओवर एक्टिंग कर रहे हो तुम्हें इतनी एक्टिंग नहीं करनी चाहिए विच वॉज ओके अगर आप ऐसे बोल रहे हो ठीक है आप मोटिवेट करो ना किसी को आप ऐसे तो नहीं बोल सकती एक बार क्या हुआ लाइक like, ये बहुत एटीन इट वॉज ऑफ सेवेंटीन आई गया सैवनटीन की तारीख़ थी या एटीन की जिस उसने सुसाइड किया था उस दिन की बात थी वेन शी You know, pushed him in the class and insulted him. And when he started crying, she told him that girls cry. You're a man, and if you cry, then you're a girl in front of the whole class. And kids are ready to give their statement, but they won't take it. And they even remove the article reels and all the things. And कलम्बस स्कूल वालों ने ये भी बोला कि अगर कोई बच्चा उनके स्कूल का ये डालेगा स्टोरी पे या फिर कुछ आवाज़ उठाने की कोशिश करेगा तो उसे टीसी दे, दे देंगे और शौर्य को भी इसी बात से डराया जाता था कि मैं टीसी दे दूँगी सिक्सटीनथ को हुई थी हमारी चार्ट के ऊपर बात एंड ही वॉज लाइक कि मेरे दिन बहुत ख़राब जा रहे हैं स्कूल में मुझे जाना नहीं है बट हमारी अटेंडेंस कम हो जाती है यही बात हुई थी एंड उसके बाद नॉर्मल बातें या सुसाइड नोटच्या आधारावर राजा गार्डन मेट्रो पोलिसांनी शाळेच्या प्राचार्य अपराजिता पाल यांच्यासह मनु कालरा युक्ती महाजन आणि जीवली वर्गीस या चार शिक्षकांविरोधात आत्महत्येस प्रवृत्त केल्याप्रकरणी गुन्हा दाखल केला आहे